चलो भाई 3D1 चक्कर दे टक्कर। आज ज्यादा कुछ भाई हम करेंगे नहीं, बहुत जल्दी अनपैकिंग करेंगे। ओके भाई जल्दी से। पहले आता है गाइस ये स्पेयर रिपोर्ट लॉन्चर, तुम सबको तो पता ही है, काफी नॉर्मल सा चीज है, फ्लेक्सिबल भी है और स्ट्रेंथ काफी अच्छा है गाइस। लेकिन लॉन्चर मेरे को काफी अच्छा लगता है, बहुत ही स्मूथ लॉन्चर है, बेलेट घुमाने में काफी हद तक अच्छा लगता है यार, एक गुड फीलिंग आता है। उसके बाद ये रहा गाइस, पता है तुम सबको गाइस, काफी सही है एक टाइप से, साथ ऐसे लगा के यूज कर सकते हो, जो मैंने बहुत बार बोला था मेरे अदर वीडियोस के अंदर। ये तो भाई काफी हल्का लग रहा है यार, का एक स्पिन ट्रैक है, काफी अजीब सा है। एक्चुअली डार्क बुल का हो सकता है, मुझे नहीं पता, श्योर नहीं हो सकता, लेकिन हाँ आई थिंक ये फैंटम ओरियन का है, तो कॉम्प्रोमाइज कर लो यार आज। ओके तो जो भी होगा इसका क्वालिटी यार एकदम सही है भाई, मैं जल्दी से अनबॉक्सिंग करने की कोशिश कर रहा हूँ। शायद एक डिफेंस टाइप का या स्टैमिना टाइप का दिया है, देख सकते हो, स्टैमिना या बैलेंस टाइप, ये वाला शायद डिफेंस टाइप का या स्टैमिना टाइप का, ये वाला भी डिफेंस टाइप का है या स्टैमिना टाइप का, ये वाला गाइस 100% स्टैमिना टाइप का है, ये वाला गाइस देख सकते हो। और ये प्लास्टिक का गाइस, मेटल का नहीं है, हाँ ये वाला गाइस मेटल का है, देख सकते हो। ये गाइस 4 बेब्लेड्स और कुछ बेब्लेड पार्ट्स, एक तो ओरियन का मिला है गाइस, और 2 लॉन्चर एक्सट्रीम लॉन्चर भाई, चारों को एक साथ मिला के 142 ग्राम। चक्कर दे, चक्कर दे, चक्कर दे।